एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा अनंत पृष्ठ 960। सतपुरुष बाबा फुलसंदे वाले कहते हैं, हे पुत्र, तुम दूसरों का सम्मान करोगे तो सम्मान पाओगे, अपमान करोगे तो अपमानित तुम भी होगे। हे देवपुत्रों, एक व्यक्ति की कोई संतान न थी। वो अपनी पत्नी के पास पलंग पर बैठा था। पत्नी बोली, अगर हमारा पुत्र होता तो कहाँ बैठाते। पुरुष सरक कर पाटी की तरफ हो गया, बोला यहाँ बैठाते। स्त्री बोली, अगर दो होते तो वे कहाँ बैठते। पुरुष और सरका तथा जमीन पर जा गिरा और टांग उसकी टूट गई। लोगों ने पूछा, पैर कैसे टूट गया। पुरुष बोला, मेरे लड़के की वजह से टूट गया, जो अभी पैदा भी नहीं हुआ, और सचमुच के होते तो जाने मेरी क्या दुर्गति करते। एक सेठ के 5 विवाहित पुत्र थे। बहुओं ने कहा, तुम्हारा बाप जाने कब मरे कुछ पता नहीं। ऊपर के कमरे में उसे रख दो, वहाँ ठीक रहेगा। यहाँ बड़बड़ाता रहता है। लड़कों ने बाप को 2 मंजिले पर पहुँचा दिया, वहीं रोटी भेज देते। नीचे उससे खुद ना उतरा जाता था। एक रात में सेठ को धोखा लग गया, कोठे से नीचे गिर के मर गया। पुत्रों के होते हुए भी उसके दुख का निवारण न हुआ। निवारण तो अपने सत्कर्मों से ही होता है। अपना सत्कर्म ही निस्तारा करता है। एक बूढ़ा अपने दरवाजे पर बैठा रोता जाता था, अपने पोते को गालियां बक रहा था। एक महात्मा वहां से गुजरे, बोले, बाबा क्या हुआ। बूढ़ा बोला, मेरे पोते ने मुझे लातों से मारा, सब मेरा ही माल खाते हैं, मुझे भरपेट भोजन भी नहीं देते और तिरस्कार करते हैं। महात्मा बोला, उठो मेरे साथ चलो, ऐसे दुष्टों का संग त्याग दो, परमेश्वर का भजन करके अपना अंत वक्त सुधार लो। बूढ़ा क्रोध से फुंकारने लगा, बोला, तुझे किसने चौधरी बनाया है, तू अपना काम देख। वो मेरा पोता है, मारे या मेरे सर पे जूता बजावे, मैं तेरे कहने से अपना घर बार छोड़ दूं। मोह की ऐसी भारी महिमा है। मनुष्य अपनी दुर्गति खुद ही करवाता है, दूसरा कोई नहीं। गुरु शिष्य बाजार में घूम रहे थे। शिष्य ने एक सेठ की तरफ देख के कहा, गुरुजी देखो, वह हीरो का व्यापारी हीरो में खेलता है, क्या उसके ठाठ हैं। आप कहते हो संसार दुखों से भरा है, यहाँ तो इसकी मौज ही मौज है। गुरु हंसे, बोले, चलो उससे बातें करते हैं। सेठ बोला, मेरे पास धन संपदा अटूट है, पर इसे भोगने वाला कोई नहीं। मेरे संतान नहीं, मुझे जैसा दुखी जगत में दूसरा कोई ना होगा। गुरु शिष्य को देखकर हंसे, बोले, अब चलो, एक तू सच्चा तेरा नाम सच्चा।